अरे देवा रे, ये बंदा सड़ा हुआ बकरा के मीट खा लिया, तभी बंदा के मुंह में ऐसे कीड़े हो जाता है। फिर बंदा मुंह बनाते हुए अस्पताल चला जाता है। तभी डॉक्टर तुरंत चाकू से काट काट के सारे कीड़े को परत बाई परत हटाने लगता है। तो डॉक्टर को उल्टी आने लगता है क्योंकि बंदा के मुंह से बहुत बुरे बदबू निकल रहा था। तभी डॉक्टर फटाफट सारे कीड़े को हटाकर नीचे लगे गंदे कीड़े को चिमटी से पकड़ पकड़ के लाइन बाई लाइन निकलने लगता है। तो बंदा रो रहे होता है। तभी डॉक्टर कहता है तुम्हारे मुंह अंदर तक खोखली हो चुका है, इसे ठीक करना बहुत मुश्किल है। तभी बंदा के छोटे छोटे दो बच्चा आता है और कहता है डॉक्टर साहब हमारे पापा के मुंह ठीक कर दो, इनके अलावा इस दुनिया में हमारे और कोई नहीं है। यह सुनकर डॉक्टर के दिल पिघल जाता है और सारे गंदे कीड़े को हटा के एक केमिकल वाले इंजेक्शन लगाता है। तो अंदर से ढेर सारे कीड़े निकलने लगता है। लेकिन तभी बंदा के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर आप लोगों के होश उड़ जाएंगे। तो दोस्तों उसे देखने से पहले भगवान शंकर जी के नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि भगवान आपके सारे चाहत पूरी कर दे। दोस्तों फिर सारे कीड़े निकल जाने के बाद डॉक्टर 1 साल तक इलाज करके बंदा के मुंह बिल्कुल ठीक कर देते।